जी। क्या है जी? है देखिए धर्मेंद्र हमसे गंदा गंदा सवाल पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है रे छोटा साला? क्या पूछ रहा है? सर जी कह रहा है का नाम चुम्मी की चुम्मा, ये भी कोई पहाड़ा होता है? अरे साला धर्मेंद्रा, ये का गंदा गंदा सवाल पूछ रहा है रे? अरे सर जी गंदा सवाल नहीं है, सही सवाल पूछ रहे हैं। ज्यादा होशियार बन रहा है। चल ब्लैक बोर्ड पे आके बता तो। देखिए सर, ये होता है 7 नावा चुम्मी का चुम्मा। कैसे रे चुट्टा? देखिए सर 7 नावा 63। हाँ। अब देखिए सर 6 का मुंह इधर है और 3 का मुंह इधर है, दोनों का मुंह आपस में सटा हुआ है, इसलिए इसे कहते हैं 7 नावा चुम्मी का चुम्मा। वाह बेटे वाह, तू तो आइंस्टाइन को भी फेल कर दे।